سليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حضرت محترم اللہ رب العالمین کے فضل و احسان سے ہماری نیو مدینہ مسجد بولٹن میں ہر روز رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے کے اندر قصص القرآن، قصص انبیاء اور نماز تراویح میں پڑھی جانے والی جو منزل ہے اس میں جن جن انبیاء اکرام کا تذکرہ آتا جا رہا ہے ہم ان کی بایوگرافی، ان کی لائف ہسٹری اور ان کی سیرت اور ان کے مرتبہ اور مقام کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی پاکیزہ زندگیوں سے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے جو احکام ہیں، جو سبق ہیں، جو زندگی گزارنے کے اصول ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہیں اور اسی کا نام جستجو ہے، اسی کا نام تلاش علم ہے، اسی کا نام سعادت ہے اور پاکان امت کا تذکرہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ انہی لوگوں کو نصیب کرتا ہے جو خدا کے محبوب اور مقبول لوگ ہوتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ایک بہترین اصول دیا ہے اور وہ اصول یہ دیا ہے فذکرونی اذکرکم، اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے تو میرا ذکر کر، تو بندہ ہو کر میرا ذکر کرے گا اور میں خدا ہو کر تیرا ذکر کروں گا۔ اب آپ سوچیں کہ آدم علیہ السلام کا زمانہ ہم نے صرف سنا ہے کہ وہ اصل انسانیت ہیں، ابو الانسان ہیں، انسانیت کے باپ ہیں، پھر آگے ان کی جو نسل میں انبیاء اکرام چلے آئے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر سابقہ انبیاء اکرام کے ادوار میں ہزاروں سالوں کے وقفے ہیں، اس کے باوجود کبھی ہم ذکر ابراہیم علیہ السلام کر رہے ہیں، کبھی ہم ذکر اسماعیل علیہ السلام کر رہے ہیں، کبھی ہم ذکر اسحاق علیہ السلام کر رہے ہیں، کبھی ہم ذکر یعقوب علیہ السلام کر رہے ہیں، کبھی ہم کسی نبی کا ذکر کر رہے ہیں اور ان نبیوں کی سیرت کے ایک ایک پہلو کو بیان کر کے ہم روحانی اور قلبی طور پر ہمیں مسرت محسوس ہو رہی ہے۔ آپ نے کبھی سوچا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی جہاں اور وجوہات ہیں وہاں ایک وجہ یہ ہے کہ اللہ کے ان نبیوں نے خدا کا اتنا ذکر کیا ہے کہ قیامت تک کے لیے اللہ نے ان کے ذکر کو امر کر دیا ہے، انسانیت کے لیے ان کے ذکر کو کر دیا ہے۔ اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو سچے دل سے خدا کا ذکر کرتا ہے وہ دنیا میں رہے یا نہ رہے اس کا ذکر باقی رہتا ہے۔ کیوں ذکر باقی کیوں رہتا ہے؟ اس نے اس کا ذکر زندگی میں کیا ہے جو باقی ہے۔ خدا باقی ہے، باقی رہے گا، اور باقی ہے وہ ازلی ہے، وہ ابدی ہے، اور وہ قدیم ہے، اور وہ کسی نے اس کو پیدا نہیں کیا بلکہ وہ پوری کائنات کا خالق ہے۔ تو جو اپنی زندگی میں جتنا خدا کا ذکر کرے گا اتنا اس کا ذکر دنیا میں قیامت تک باقی رہے گا۔ آج ہم جس اولوالعزم نبی کا ذکر کریں گے
जिस मुकद्दस हस्ती की सीरत को आपके सामने बयान करेंगे, आप उनका तज़किरा सुनेंगे तो हर रोज की तरह आज भी आपका ईमान ताजा होगा, आपकी रूहानियत के अंदर ताजगी आएगी और आपके इल्म के अंदर इजाफा होगा और आपकी मोहब्बत इंसानियत और पाकान उम्मत की मोहब्बत के अंदर अल्लाह ताला और इजाफा और उसमें बरकतें पैदा करेगा। मेरी मुराद है अल्लाह ताला के अजीम नबी, उलुल आज़म नबी, उलुल आज़म रसूल जनाब हजरत सैयदना दाऊद अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम। हजरत दाऊद अलैहि सलातु वस्सलाम का हमने आज आपके सामने उनकी लाइफ हिस्ट्री, उनकी बायोग्राफी पेश करनी है। ये बहुत ही अजीम और मुकद्दस नबी थे और अल्लाह ताला ने इनके ऊपर एक पूरी किताब भी, आसमानी किताब नाज़िल फरमाई और इसके अलावा अल्लाह ताला ने आपको इतने इनामात रखने इकरामात से नवाजा कि कायनात की सारी दौलतों का अल्लाह ने आपको मालिक बना दिया, लेकिन जो आपने खुदा का शुक्र अदा किया, 3000-4000 साल का अरसा गुजर चुका है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर तक। कुरान उनके उनका जिक्र भी बयान कर रहा है, कुरान उनका शुक्र भी बयान कर रहा है, कुरान उनकी दुनिया के ऊपर जो उन्हें इस रूह जमीन के हिस्से के ऊपर जो इंसाफ कायम किया उसको भी बयान कर रहा है और अल्लाह ताला ने जो उनको मर्तबा दिया था कुरान उनको मुतअद्दिद मकामात पर बयान कर रहा है। इस बात की अहमियत आप इस बात से लगा सकते हैं कि कुरान हकीम फुरकान मजीद की 10 सूरतों के अंदर तकरीबन 16 मकामात ऐसे हैं जहां अल्लाह ताला हजरत दाऊद अला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम लेकर आपकी अजमत को, आपके मकाम को और आपके मर्तबे और आपकी अजमत को बयान सुना है। कुरान पाक की जिन सूरतों में अल्लाह ताला ने आपका जिक्र किया है उनमें सूरह बकरा की आयत नंबर 102 और 251 है, सूरह निसा की आयत नंबर 162 है, सूरह मायदा की आयत नंबर 78 है, सूरह अनआम की आयत नंबर 84 से 90 तक है और सूरह असरा की आयत नंबर 50 है और इसी तरीके 55 है और सूरह अंबिया की आयत नंबर 78 से लेकर 82 तक है और सूरह नमल की आयत नंबर 15 से 44 तक है और सूरह सबा की आयत नंबर 10 से 14 तक है और सूरह साद की आयत नंबर 17, 26, 20 और 40 के अंदर अल्लाह ताला ने अल्लाह के अजीम नबी हजरत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र फरमाया। सबसे पहले आप इनका सिलसिला नसब समाप्त फरमाएं और फिर इससे आपको उनके मकाम और मर्तबे का नसब से ही अंदाजा हो जाएगा। आपका नाम दाऊद था, बिन ईशा, बिन उर्बत, बिन नाइद, बिन सलमून, बिन बख्शून, बिन गुवाई नादाब, बिन इरम, बिन हसरून, बिन कारस, बिन यहूदा, बिन याकूब, बिन इसहाक, बिन सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम। गोया के हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम 12 पुश्तों के बाद आप जो है वो हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और 10 वास्तों के बाद आपका सिलसिला नसब जाकर सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम से मिल जाता है। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और एक और मुफस्सरीन ने बात लिखी है कि क्योंकि याकूब अलैहिस्सलाम का जो खानदान था इस खानदान को खानदान बनी इसराइल कहते हैं। इस खानदान के ऊपर, खानदान इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ने इतने इनामात किए हैं, इतने इनामात किए हैं, इतने इनामात किए हैं कि तारीख इंसानियत के अंदर और रूए जमीन की तारीख के अंदर ऐसे इनामात कहीं नहीं हुए। यानी जितने अंबिया इकराम आए हैं अल्लाह ताला ने इसी खानदान में से पैदा किए, हत्ता कि हमारे आका व मौला जनाब सैयदुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक भी इसी खानदान से है जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से होता हुआ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक पहुंचता है। सो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तज़किरे में मैंने आपकी खिदमत में एक बात पेश की थी कि उन्होंने दुआ की थी कि या अल्लाह तूने मुझे बहुत सारी नियामतें दी हैं, इनामात दिए हैं, लेकिन मेरी एक दुआ है
कि मेरे दुनिया से जाने के बाद मेरे आने वाली नस्लों में मेरा जिक्र बाकी रहा। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी अल्लाह ताला से, एक ये दुआ की थी और दूसरी दुआ ये की थी कि जब खाना काबा आपने तामीर किया तो आपने दुआ की थी कि या अल्लाह इस मेरी औलाद में से एक ऐसा रसूल पैदा फरमा जो इस काबे का वारिस हो और क़यामत तक इस काबे की हिफाजत करे। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यह दुआ कबूल की और अल्लाह ताला ने सैयदना नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आपकी औलाद में से पैदा किया और क़यामत तक के लिए अब काबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के कंट्रोल में है। क़यामत तक के लिए खाना काबा की हिफाजत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत करती रहेगी। क्यों? कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा है। तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इस दुआ को कबूल किया तो ये सिलसिला नबुव्वत तो चला ही आ रहा था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से आपके दो बेटे थे, एक का नाम था यहूदा जो बड़े बेटे थे, सबसे बड़े बेटे, और एक का नाम था इफ्राहिम। ये जो यहूदा थे इनके जो इनकी औलाद में से जो है ना आगे अल्लाह ताला ने नस्ल अंबिया चलाई, बनी इसराइल के जितने अंबिया पैदा हुए हैं इस यहूदा के बाद ये यहूदा की औलाद में से जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जो बेटे यहूदा थे इनसे आगे जो वो दीगर अंबिया इकराम पैदा हुए और इनके एक और बेटे थे जिनका नाम था इफ्राहिम। क्या नाम था? ये इफ्राहिम की औलाद में से अल्लाह ताला ने हुकूमत रखी थी, इनको अल्लाह ताला नस्ल दर नस्ल बादशाह अता फरमा रहे थे। यानी एक तरफ से बादशाह हुकूमत मिल रही थी और दूसरी तरफ से आपको क्या होता था नबुव्वत मिल रही थी। अब एक ऐसा दौर आया, एक ऐसा वक्त आया कि अल्लाह ताला ने एक मकाम के ऊपर दोनों चीजों को जमा कर दिया, हुकूमत और नबुव्वत दोनों जो है वो अल्लाह ताला ने जो है वो एक शख्स को अता फरमाई है और वह जिस शख्स को अता फरमाई उसका नाम और नामी इसमें ग्रामी हजरत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम। दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुकूमत भी अता फरमाई थी, बादशाहत भी अता फरमाई थी और फिर अल्लाह ताला ने आपको नबूवत भी अता फरमाई थी। तो दोनों चीजें आपके अंदर अल्लाह ताला ने जमा कर दी और गोया के खुदाबंद कुद्दूस ये इससे पहले एग्जाम्पल अल्लाह दे रहा है कि जिन जिनको बादशाहत मिली है, जिन जिनको हुकूमतें मिली है, उनने आगे सरकशी शुरू कर दी। क्या कर दी? नाफरमानी शुरू कर दी। इब्तदार के नशे के अंदर जहां पर नमरूद को देखें उसका क्या हाल हुआ, फिरौन को देखें उसका क्या हाल हुआ, हामान को देखें उसका क्या हाल हुआ, कारून को देखें उसका क्या हाल हुआ, जिन जिनको अल्लाह ताला ने हुकूमतें दी हैं तो उन्होंने क्या कि इब्तदार के नशे के अंदर लोगों के साथ जुल्म किए, नाइंसाफियां की। फिर अल्लाह ताला ने एक और एग्जाम्पल कायम किया और एग्जाम्पल ये काम किया कि अल्लाह ने अपने एक अजीम नबी को नबुव्वत और रिसालत भी अता फरमाई, किताब भी अता फरमाई, हुकूमत भी अता और ये वो साफ यह ना ये अल्लाह के नबियों में से ये खसूसियत अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अता फरमाई। आप हाकिम भी थे और हाकिम कैसे बने ये कोई विरसे में आपको हुकूमत नहीं मिली थी, उसके बारे में मुफस्सरीन ने लिखा है कि दो बादशाह थे उस दौर के अंदर। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में दो बादशाह थे, एक का नाम था जालूत और एक का नाम था तालूत। कुरान करीम फुरकान मजीद ने इस इन दोनों बादशाहों का जिक्र किया है कि तालूत ने जालूत को कत्ल करवाया। ठीक है ना? अब ये जो जालूत था ये बड़ा जालिम बादशाह था, सफाक बादशाह था, जुल्म करता था, उसका जुल्म जमीन के ऊपर इस तरह बढ़ गया था जिस तरह नमरूद का जुल्म बढ़ गया था। तो तालूत जो बादशाह था ये उसकी बनिस्बत नेक था, सालेह था, लोगों के साथ इंसाफ करता था, लेकिन दोनों एक दूसरे के मद्दे मुकाबल थे। जैसे जैसे हम कभी कभी सुना करते थे ना इराक और ईरान की जंग हो रही है और वो आप कितना अरसा ये जंग रही है, हम छोटे छोटे होते थे उसको स्कूल में पढ़ा करते थे, डेली खबरें सुना करते थे, दो मुल्कों के दरमियान जंग हो रही। इस तरीके से ये जालूत और तालूत ये दोनों बादशाह थे और जालूत बड़ा जालिम बादशाह था, तालूत उसकी बनिस्बत जो है वो जमीन पर वो लोगों से मोहब्बत करता था, राया को का बड़ा ख्याल रखता था। इनके दरमियान दुश्मनी बढ़ गई, जंग बढ़ गई तो तालूत बादशाह ने ये ऐलान किया कि मैं जालूत के साथ जंग करने जा रहा हूं और जो जो लोग उस जंग में शरीक होंगे और मेरा एक उसने एक इनाम निकाला, इनाम ये निकाला कि जो बंदा जालूत को अपने हाथों से कत्ल करेगा
तो मैं उसको अपनी बेटी के साथ निकाह भी करूंगा, उसकी एक ही बेटी थी, बेटा कोई नहीं था जादू था, कि मैं उसको अपनी शहजादी के साथ निकाह भी कराऊंगा और अपनी बादशाहत भी उसको लिख कर दूंगा, अपनी आधी बादशाहत उसको लिख कर दूंगा, ये मुफस्सरीन ने लिखा है। तो उसमें लोग तैयार हो गए। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के चार भाई और थे, और आपके वालिद बड़े नेक और सालेह थे, इधर अल्लाह के नबी के वालिद थे, तो फिर खुदा ने उस खानदान का इंतखाब तो किया था। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के भाइयों ने मशवरा किया कि ऐसा करते हैं कि हम चारों भाई चलते हैं जंग के लिए, और कोशिश करते हैं कि जालूत के साथ लड़ाई करें और इनाम और इकराम पाए, ताकि हमारी कुछ हालात सीधे हों। तो वालिद साहब चूंकि बूढ़े हैं और बकरियां भी बहुत ज्यादा हैं, बकरियां भी चरानी हैं, ऐसा करते हैं कि दाऊद को हम घर छोड़ जाते हैं, और दाऊद बकरियां भी चराता रहेगा और वालिद अपने वालिद साहब का ख्याल भी रखेगा, और दाऊद अलैहिस्सलाम तो वसलाम को अपने बूढ़े वालिद की खिदमत के लिए और बकरियां चराने के लिए छोड़कर उनके बाकी भाई तालूत बादशाह के साथ जंग के लिए जालूत के पास चले गए। अब दाऊद अलैहिस्सलाम जब बकरियां चराने के लिए गए जंगल की तरफ जा रहे थे, मुफस्सरीन ने लिखा है कि रास्ते में दाऊद अलैहिस्सलाम का एक पत्थर के साथ टक्कर लगी, तो एड़ा लगा पत्थर के साथ, तो आप एकदम रुक गए, तो पत्थर को अल्लाह ने जुबान अता फरमाया, वो पत्थर बोल पड़ा। उस पत्थर ने कहा कि दाऊद मुझे तुम उठा लो, तुम यहां क्या कर रहे हो? नहीं, पहले उनको गैब से आवाज आई कि दाऊद तू बकरियां चरा रहा है, तूने तो जालूत को कत्ल करना है और अल्लाह ने तुझे जो है वो ये मुल्क तुम्हारे हवाले करना है। ये उनको एक गैब से आवाज आई। फिर थोड़ा सा आगे बढ़े, एक पत्थर रास्ते में पड़ा हुआ था, उस पत्थर के साथ आपकी टक्कर हुई। ये आपकी उस वक्त उम्र थी 12 से 13 साल। अब खुदा का इंतखाब देखिए, कितनी उम्र थी? 12 से 13 साल टोटल उम्र थी। 13 साल का बच्चा, गैब से आवाज आ रही है कि तूने बादशाह जालूत जालिम बादशाह का तूने खात्मा करना है। तो आगे बढ़े तो पत्थर के साथ टक्कर लगी, गिरे, उठे, पत्थर बोल पड़ा। पत्थर ने कहा कि दाऊद मुझे उठा लो, मेरे जरिए तूने जालूत को कत्ल करना है। आपने उस पत्थर को उठा लिया। फिर आगे थोड़ा सा और बढ़े, आगे एक और पत्थर के साथ सामना हुआ, वो पत्थर भी अल्लाह ने उसको भी गोया ही अता फरमाया, वो पत्थर भी बोल पड़ा। उसने कहा दाऊद मुझे भी उठा लो, मैं भी तुम्हारे इस जंग में काम आऊंगा। फिर थोड़ा सा और आगे बढ़े, आगे एक और पत्थर पड़ा हुआ था, उस पत्थर के साथ भी आप उस पत्थर को भी अल्लाह ने कुव्वत गोया ही अता फरमाई, और उस पत्थर ने भी कहा कि दाऊद मुझे उठा लो, तू जालूत बादशाह के साथ लड़ाई में मैं तुम्हारे काम आऊंगा, ये खुदा ने मुझे हुक्म दिया। अब वो तीनों पत्थर आपने उठा लिए। उठाने के बाद आप घर आए, और घर आकर आपने अपने वालिद साहब से कहा कि हमारे भाई चूंकि गए हुए हैं जंग के लिए, तो मैं चाह रहा हूं कि उनका जाके पता भी करूं और उनके लिए खाने पीने की चीजें भी लेकर जाऊं, तो मैं वहां जाना चाहता हूं। उन्होंने कहा जी ठीक है, चले जाओ। और ये भी गैब से आवाज आई कि जितनी तुम्हारी बकरियों का जंगल है, और मैं इसको अपने खुदा के हवाले करके जाओ, तुम्हारी बकरियों को कोई कुछ नहीं छेड़ेगा। तो बकरियों को अल्लाह के हवाले किया, चल पड़े। एक मुफस्सरीन ने लिखा कि आपके पास एक वो आला था जिसको पता नहीं उसको हमारी जुबान में क्या कहते हैं, जिसके साथ पत्थर फेंकते हैं, एक तो गरेल होती है ना, मंजनीक आपने ली, और वो तीनों पत्थर आपने एक चादर के अंदर बांधे और आप चल पड़े। आगे जमाज जंग जो वो जमा हुआ था, दुश्मन की फौजें सामने लगी हुई थी, दोनों बादशाहों की फौजें सरहद के ऊपर लगी हुई थी। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जंग में कूद पड़े। तो आपने क्या किया कि तीनों पत्थरों को इकट्ठा मिलाया। क्या किया? तीनों पत्थरों को मिलाया। मिलाने के बाद तीनों पत्थरों को मंजनीक के अंदर रखा, और मंजनीक के अंदर रखने के बाद आपने अल्लाह का नाम लेकर तीनों पत्थरों को जालूत की फौज के ऊपर क्या किया? फेंक दिया। अब खुदा की कुदरत देखिए। अब जब तीनों पत्थरों को हजरत दाऊद ने फेंका ना, एक पत्थर जाके जालूत के सर में लगा बादशाह का, एक पत्थर उसकी फौज जो दाएं तरफ की थी उसमें जाकर गिरा,
एक पत्थर उसकी जो बाएं तरफ फौज थी उसकी तरफ जाकर गिरा, उन तीनों पत्थरों से जो है वो जैसे जलजला बपा होता है इस तरह हो गया, जालूत मर गया, उसकी फौज जो है वो जहां जहां वो पत्थर लगे उसकी फौज मर गई, फिर वो कुछ लोग भाग गए, कुछ सामान छोड़कर भाग गए और सारा जो है वो तालूत की फौज ने उसके ऊपर कब्जा कर लिया। अब वो जश्न का समा हो गया, एक जालिम बादशाह से जमीन को जो वो पनाह मिल गई, खुदा की तरफ से उसको उसके पकड़ आई। अब आप अंदाजा लगाइए, तीन पत्थरों ने, अल्लाह की हिकमत देखें, तीन पत्थरों ने एक बादशाह को उसकी फौज को तबाह बर्बाद कर दिया। अब वो पत्थर वो खुदा की तरफ से आजाद था ना, जो उसके जुल्म के ऊपर था। अब वो बादशाह ने तालूत ने एक जुलूस की शक्ल में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अपने घर लाया। लाने के बाद जनाब अपनी बेटी के साथ आपका निकाह किया, निकाह करने के बाद अपनी आधी बादशाहत आपको लिख कर दे दी और फरमाया कि आप यहाँ तख्त पर बैठेंगे। आपने जब आप वो तख्त पर बैठे, अब आप वहां बैठ गए, अल्लाह ने आपको इख्तदार अता फरमा दिया। फिर कुछ अरसे के बाद वो जो तालूत बादशाह था वो फौत हो गया। फौत हो गया तो उसने ये लिख दिया कि मेरी जो बाकी बादशाहत भी है उसका भी सारा जो वो वारिस हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम होंगे। अब वो अल्लाह ने तमाम मुल्क की बादशाहत आपको अता फरमा दी और फिर साथ साथ खुदावंद कुद्दूस ने आपको नबुव्वत का ताज भी सर पे दिया, आपके ऊपर किताब भी अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई। फिर जो है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जमीन के ऊपर इंसाफ कायम किया, ऐसा इंसाफ कायम किया, ऐसा इंसाफ कायम किया कि तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलेगी कि आप पूरी रूए जमीन की बादशाहत अल्लाह ने आपको अता फरमाई और उस बादशाहत में जहां और हर एक इंसान का आप ख्याल रखते थे वहां एक कानून आपने बनाया था कि मैं जब तक जिंदा हूं अपनी बादशाहत में अपनी हुकूमत में अपने लिए तनख्वाह नहीं लूंगा, अपने हाथों से कमा के खाऊंगा और अपने बच्चों को खिलाऊंगा। अच्छा, अल्लाह ताला ने उलमा अंबिया इकराम को बहुत सारी सिफात से मुख्तलिफ अंबिया को बहुत सारे उलूम अता फरमाए और उसके बारे में मुफस्सरीन ने लिखा है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लामा आदम अलअस्मा कुल्लाहा, आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तमाम चीजों का इल्म अता फरमाया, तमाम चीजों के नाम अल्लाह ताला ने नामों का इल्म अता फरमाया। हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तकवीनी और अमूर गैबा का इल्म अता फरमाया था। इसी तरीके से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत यूशा बिन नून को जो है हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम से बहुत सारे अमूर सीखने को मिले हैं। फिर इसी तरीके से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता फरमाया था। फिर इसी तरीके से जो है वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जिरा बनाने का इल्म अता फरमाया। अच्छा, खुदा ने ऐसा आपके हाथ के अंदर मौजदा रखा था कि बड़े से बड़ा लोहा, बड़े से बड़ा तांबा, जब आप उसे हाथ में पकड़ते हैं ना तो इस तरह हो जाता है जैसे धुनी हुई रुई होती है, नर्म हो जाता, हाथ के साथ जिरा बुना करते थे और वो इतनी खूबसूरत जीरा बनाते थे, इतनी खूबसूरत जीरा बनाते थे कि वो एक एक जीरा 6,000 7,000 दिरहम की बिका करते थे, उसको लोग ले जाते थे। वो जीरा बेचने के बाद क्या करते कि हर रोज एक जीरा बना के उसको बेचते मार्केट में जाकर, और बेचने के बाद उससे जो पैसे मिलते तो उससे हर रोज का खर्चा जो अपने बच्चों का खानदान का खाने पीने का वो निकाल के बाकी जो पैसे बचते अल्लाह की बारगाह में सदका करते। अमूरे ममलिकत में से आपने एक चीज भी नहीं ली और पूरी आपने हुकूमत और उसके अंदर उसको तकसीम किया। अब कुरान करीम फरकान मजीद में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ जो है वो उस पूरे मंजर को मुतअद्दद मकामात के अंदर बयान फरमाया है कि आपकी हुकूमत और खिलाफत के बारे में मुफस्सरीन ने लिखा है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल बदाया व नहाया के अंदर जो तारीख इब्ने कसीर कहते हैं उसके अंदर यह वाकया नकल किया गया है। इसी तरीके से अल्लामा इब्ने असाकर ने तारीख दमिश्क के अंदर इस वाक्य को नकल फरमाया है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो हुकूमत थी वो कैसी थी, उस बारे में लिखते हैं कि आपके दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ बढ़ती हुई मोहब्बत का नतीजा ये निकला कि तालूत की मौजूदगी में ही अल्लाह ताला ने आपको उमूर हुकूमत अता फरमाई। फिर बाद में जो उसके वसाल के बाद वो सारी हुकूमत अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाई। फरमाया कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम वो पहले शख्स हैं जिनके अंदर खुदा ताला ने दोनों नियामतें यकजा कर दी थी, अल्लाह ने आपको हुकूमत भी अता फरमाई और खुदा ने आपको नबुव्वत भी अता फरमाई। ये अंबिया में से वो पहले शख्स है रूए जमीन के ऊपर जिसे खुदा ताला ने दीन और दुनिया दोनों का अमीर बना दिया था। दुनिया के एतबार से आप बादशाह थे, हुक्मरान थे, मालिक थे,
और दीन के एतबार से आप अल्लाह के नबी थे और आपके ऊपर खुदा ने जो है वो जबूर को नाजिल फरमाया था। इसी तरीके से जो है वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम यकजा करते कहते हैं कि अल्लाह ताला के पैगंबर और रसूल भी थे और साहिब ताज और तख्त भी थे, ये खुदावंद कुद्दूस के आपके ऊपर इनामात थे। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद कुरान करीम फुरकान मजीद की सूरह बकरा के अंदर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के उस इनाम को जो खुदा ने हमको अता फरमाया था उसको बयान फरमाया कि अल्लाह फरमाते आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमता व अल्लमहु मिम्मा यशा, फरमाया कि अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को हुकूमत और दानाई और हिकमत अता फरमाई और उसके अलावा जो चाहा अल्लाह ताला ने अपनी नियामतों से आपको नवाजा। ये सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला इसका जिक्र फरमाता है। फिर फरमाया कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम में नबुव्वत और रिसालत के साथ साथ हुकूमत और सुल्तानत को जब अल्लाह ताला ने जमा कर दिया तो आपने जमीन के ऊपर वो इंसाफ कायम किया, वो अदल कायम किया कि कुरान करीम फुरकान मजीद ने उसको जो है वो बड़ी सराहत के साथ बयान फरमाया कि अल्लाह ताला ने सूरह सात के अंदर बयान फरमाया कि अल्लाह ने हजरत दाऊद को जो नियामत अता फरमाई तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, अल्लाह ने फरमाया सूरह सात की आयत नंबर 26 के अंदर अल्लाह फरमाता है या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्थ। अल्लाह अकबर, अब ये देखिए जुमला देखिए कितना बड़ा जुमला है। अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ दाऊद हमने मुकर्रर किया है तुम्हें अपना नायब इस पूरी जमीन के ऊपर, यानी रूए जमीन की हुकूमत खुदावंद कुद्दूस ने आपको अता फरमाई। एक तो कुरान करीम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइनुन फिल अर्दि खलीफा, कि अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि मैं जमीन पर अपना नायब बनाना चाहता हूँ। एक ही एजाज अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को अता फरमाया कि रूए जमीन पर अल्लाह ताला ने आपको अपना नायब बनाया, अपना खलीफा बनाया, और यही एजाज अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अगर किसी को अता फरमाया तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के। अल्लाह फरमाता है कि या दाऊद इन्ना जअलना का खलीफतन फिल अर्द, कि ऐ दाऊद बेशक हमने जो है वो मुकर्रर किया है आपको अपना नायब जमीन के ऊपर। फहकुम बैनन नास, अल्लाह ने क्या फरमाया कि ऐ दाऊद हमने तुम्हें रूए जमीन का बादशाह मुकर्रर किया है, अपना नायब मुकर्रर किया है और तुम्हें नबुव्वत और हुकूमत दोनों अता फरमाई है, अब तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है। अल्लाह फरमाता है फहकुम बैनन नास बिल हक, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम करना, किसी के साथ ना इंसाफी ना करना। क्या फरमाया कि लोगों में क्या करना, इंसाफ का कायम करना। वला तत्तबे इल हवा, अल्लाह फरमाता है कि या दाऊद अल्लाह ने तुम्हें रूए जमीन की हुकूमत भी दे दी, नबुव्वत भी दे दी, अब तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है। फहकुम बैनन नास बिल हक, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम करना, इंसाफ से न हटना। दूसरी चीज के वला तक तबीउल हवा, ख्वाहिशात की पैरवी न करना, दुनिया की लालच की पैरवी न करना। फरमाया कि ये अल्लाह ताला ने जब दाऊद अलैहिस्सलाम, फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बताया जा रहा है कि तुम किसी, ये अल्लाह ताला कुरान के अंदर ये इशारा फरमा रहा है, कोई अल्लाह की तरफ से हजरत दाऊद को ये इशारा दिया जा रहा है कि तुम किसी शाही खानदान के फर्द नहीं हो, कि ये हुकूमत आपको जो है किसी विरसे में मिली है, ये खुदावंद कुद्दूस ने दुनिया में आपके जरिए एग्जाम्पल कायम करना है कि अल्लाह का जो नबी होता है चाहे वो हुकूमत करे, चाहे वो नबूवत और रसालत के मनसब में हो, चाहे उसके ऊपर बड़ी से बड़ी जिम्मेदारी आ जाए, वो खुदा के कवानीन से इन्हिराफ नहीं करता। वो जमीन के ऊपर रहता है तो इंसाफ कायम करता है, जमीन पर रहता है तो कायनात वालों के लिए रहमत और बरकत साबित होता है, उसके वजूद से अल्लाह ताला इनामात की बारिश कर देता है। और यही वजह है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को फरमाया कि अल्लाह ने आपको तख्त भी ताज भी किसी विरसे में नहीं दी थी, वो एक गैर महरूफ चरवाहे थे। मुझे बताए बकरियां चराते वो उठाकर अल्लाह ने हुकूमत दे दी, इससे बड़ा इनाम और क्या हो सकता है। फिर जो है वो फरमाया कि ये सब कुछ हमारा फजल है आपके ऊपर, ये खुदा का फजल है, अल्लाह जिसको चाहता है जो अता फरमाता है। फिर फरमाया कि अपनी मेहरबानी से बनी इसराइल का ताजदार अल्लाह ने तुम्हें बनाया है, वसी और अरीज सुल्तानत अल्लाह ने तुम्हें मरहमत फरमाई है, मसनद खिलाफत पर अल्लाह ने तुम्हें मुतमक्किन फरमाया। इस आयत के अंदर ये अल्लाह ताला मफहूम बयान फरमा रहा है कि जो अल्लाह ताला ने इनामात हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर फरमाए। फिर जो है वो कुरान करीम फरकान मजीद के अंदर अल्लाह ताला हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को एक और मौके पर मुखातिब करके फरमाते कि दाऊद अपने रब का शुक्र अदा करते। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने आंसू बहाए
और फरमाया कि बारे इला तूने इतने मुझे इनामात दिए, जो कुछ भी तूने दिया है सब कुछ तेरा इनाम ही तो है, मैं तेरा शुक्र अदा करूं वो भी तेरा इनाम है। फिर ये अर्ज किया, इंतहा कर दिया अर्ज दी के अल्लाह मैं इसलिए सोचता हूं कि जिस जबान से मैं तेरा शुक्र अदा करूं वो जबान भी तो तेरी दी हुई है, पर मैं बाकी इनामात का तो मैं शुक्र अदा करता हूँ जुबान से कि खुदाया तूने मुझे हुकूमत भी दी है, तूने मुझे नबूवत भी दी है, तूने मेरे ऊपर किताब भी नाजिल की है, तूने मुझे जो है वो अपना नायब दुनिया के अंदर बनाकर भेजा है, ये तेरा शुक्र तो मैं अल्लाह अदा करता हूँ। लेकिन खुदाबंदे कुदुस में इसलिए मैं इसलिए वर्ताए हैरत में हूँ कि जिस जबान से मैं तेरा शुक्र अदा करूंगा वो जुबान की तो तेरी दी हुई है, तो मैं तेरा शुक्र कैसे अदा कर सकता हूँ। कितना देखे कितनी बड़ी सोच है कि मैं तेरा शुक्र कैसे अदा कर सकता हूं। तो पुराने करीम फुरकानी मजीद उस मंजर को बयान करता है कि अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से फरमाया कि है मेरे दाऊद, ये जो तेरे अंदर एहसास पैदा हुआ ना कि मैं जिस जुबान से खुदा का जिक्र अदा कर जिस जुबान से उसका शुक्र अदा करूंगा वो जुबान भी तो उसी की दी हुई है और मैं उसकी नियमतों का शुक्र कैसे अदा कर सकता हूँ। अल्लाह ने फरमाया कि ऐ मेरे दाऊद ये जो तेरे अंदर एहसास पैदा हुआ ना यही तुम्हारा शुक्र है, तेरी तूने हर नियामत का शुक्र अदा कर दिया, इसलिए अल्लाह ताला तुम्हें जो है वो। फिर खुदावंदे कुद्दूस ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इक्तदार के साथ साथ नेक और साले औलाद अता फरमाया, आपको अल्लाह ने 19 बेटे अता फरमाए। कितने? अच्छा, अपनी औलाद की और अपने खानदान की आपने इस तरह तरबियत की हुई थी, इस तरह तरबियत की हुई थी कि मुफस्सिरीन ने लिखा है कि 24 आवर के अंदर कोई मिनट ऐसा खाली नहीं होता था कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद किसी ना किसी अल्लाह की इबादत में मसरूफ ना हो। और फिर अल्लाह ताला ने आपको उसी औलाद में उन 19 बेटों में से एक बेटा और अता फरमाया, और फिर आपने अल्लाह की बारगाह में दुआ की कि खुदाया तूने मुझे इनाम तो बहुत अता फरमाया है, इकराम अता फरमाया, मुझे एक ऐसा वारिस अता फरमा कि ये सारी हुकूमत नबूवत ताज तख्त रूए जमीन की सारी हुकूमत अल्लाह ताला तो उसको अता फरमा और वो जमीन एक दफा पूरी जमीन पर इंसाफ कायम करके कायनात के लिए एग्जाम्पल बन जाए, ये मेरी ख्वाहिश है कि मुझे एक ऐसा बेटा अता फरमा। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की इस दुआ को कबूल करके अल्लाह ने आपको जो बेटा अता फरमाया उसका नाम हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत, आपकी नबूवत और आपको अल्लाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ना सिर्फ इंसानों का बादशाह बनाया था, जानवरों के बादशाह, परिंदों के बादशाह, कीड़ों के बादशाह, पत्थरों के बादशाह, हवा के बादशाह, कायनात को अल्लाह ने उनके लिए मुसख्खर कर दिया था। अच्छा, वो सारी अच्छा ये रूए जमीन पर हजरत सुलेमान की बादशाहत के लिए अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद को जब सुलेमान अलैहिस्सलाम अता फरमाए तो आपकी तरबियत आपने फरमाई। अच्छा, कमाल की बात यह है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आपने इस तरीके से तरबियत फरमाई, इस तरीके से तरबियत फरमाई, इस तरीके से तरबियत फरमाई कि वो अपने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की सारी औलाद में से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इतने जहीन थे, इतने जहीन थे कि जब आपकी उम्र 10 या 11 साल होती तो जब दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत और रियाजत का फरमाते हैं कि यह आलम होता था आपकी इबादत और रियाजत का कि दाऊद अलैहिस्सलाम रात को 2 हिस्सों में तकसीम करते थे, आधी रात को वो क़याम करते थे, आधी रात को वो करते थे आराम करते थे। फिर इसी तरीके से जो है वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला ने इतनी खसूसियात बयान फरमाई हैं कि कुरान करीम फुरकान मजीद के अंदर अल्लाह ताला उनको बतौर एग्जाम्पल पेश करता है। और उस इबादत और रियाजत के साथ साथ हजरत दाऊद सुलेमान अलैहिस्सलाम को साथ में ट्रेन करते, 11 साल की उम्र में दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक दिन मुकर्रर किया होता था, वो उस दिन सिर्फ और सिर्फ राया के मसले सुनते थे, लोगों के मसायल सुनते थे, हत्ता कि जब जानवरों की भी कोई प्रॉब्लम होती ना तो वो भी आपके पास लाइन में आकर अपना मुतालबा पेश करते थे, जानवरों की बोलियां भी समझते थे। फिर अल्लाह ताला ने जो है वो बाद मकामात ऐसे आए कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को किसी फैसला करने में कोई मुश्किल पेश आए तो करीब में बैठे हुए 10 साल का छोटा बच्चा सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते ये फैसला इस तरह नहीं, इसको इस तरह करें, वो उनको फैसला बता दिया करते थे। खुदा की तरफ से अता थी इस खानदान के ऊपर। तो
फिर जहां पर और अल्लाह ताला ने आपको इनाम अता फरमाए, वहां पर अल्लाह ताला ने आपको नबी के साथ रसूल बनाया और रसूल के साथ आपके ऊपर अल्लाह ताला ने आप पे किताब भी नाजिल फरमाई, और किताब जो है वो जबूर मुबारक आपके ऊपर नाजिल फरमाई। फरमाया कि बनी इसराइल की जो हिदायत के लिए असल एहसास तो रात थी, लेकिन चूंकि कुछ लोगों की गफलतों की वजह से, उसके अंदर तगैयुरात और तबदलात की वजह से, बेअमली की वजह से लोग तौरात की तालीमात को भूल रहे थे, तो अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर अता फरमाई। और जबूर जो थी, जो तौरात के उसूल और कवानीन के, उसके अंदर तौरात के उसूल और कवानीन ही थे, वह तौरात के अहकाम को नाजिल कर नाफिज करने के लिए अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर अता फरमाई, और जबूर के अंदर रूए जमीन के ऊपर कवानीन अल्लाह ने नाफिज करना, कि अगर आप हुकूमत कर रहे हैं तो दुनिया में इंसाफ कैसे काम करें, राया के साथ आप किस तरह, आपकी किस तरह हो, तो फिर इस तरीके से जो है वो आप हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शरीयत मूसवी को असर नो जिंदा किया, उस जबूर के जरिए आपने शरीयत मूसवी को असर नो जिंदा किया, इसराइलियों को राय हिदायत दिखाई, नूरे वही से मुस्तफीद होकर फरमाया कि मार्फत इलाही से मखलूक खुदा को आपने सहराब किया, और फरमाया कि जबूर के मानी हैं पारे या टुकड़े, तो फरमाया कि चूंकि ये किताब दरअसल तौरात की तकमील के लिए अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई थी, इसलिए इसको अल्लाह ताला ने हिस्सों के अंदर नाजिल फरमाया, फिर जो है फिर तौरात की तकमील अल्लाह ताला ने जबूर के जरिए की, इसलिए इसको जबूर कहते हैं। फिर कहते हैं कि मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जबूर के जिस वाकया का इजहार कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम की बशारत का मिसदाक जो अल्लाह ताला ने इसको करार दिया है, और उसमें अल्लाह ताला कुरान करीम फुरकान मजीद की सूरह अंबिया के अंदर फरमाता है, उस जबूर का जिक्र अल्लाह ताला ने जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया, उसका जिक्र अल्लाह ने कुरान के अंदर फरमाया कि सूरह अंबिया की आयत नंबर है 105, उसके अंदर अल्लाह ताला फरमाता है वलकद कतबना फिज़्ज़बूर मिन बाद ज़िक्र अन्नल अर्द यारिसुहा मिन इबादिस सालिहून, अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक हमने लिख दिया है जबूर में पंदो नसाहिब यानी नसीहतें लिख दी हैं, और बिना शुबा जमीन के वारिस तो मेरे नेक बंदे ही होंगे। अल्लाह ताला यानी गोया कि अल्लाह ताला हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जो जमीन के ऊपर इख्तदार के साथ नबूवत के साथ इंसाफ कायम किया है, उसे रूए जमीन के ऊपर जितने बादशाह हैं, जितने हुक्मरान हैं, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी मजहब से हो, रूए जमीन पर क़यामत तक आने वाले हुक्मरानों के लिए अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद के इख्तदार को एग्जाम्पल बनाया है। और फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इख्तदार को जब आपके तज़किरा सुलेमान कल आएगा, कल मैं इंशाअल्लाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तज़किरा बयान करूंगा, तो उसमें आपको खुद समझ में आ जाएगा कि अल्लाह ताला ने जो है वो किस तरह जो है वो अपने बंदों के जरिए इस जमीन पर इंसाफ कायम किया, और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस जमीन पर इस तरह का अदल कायम किया, इस तरह का इंसाफ कायम किया कि अल्लाह के फरिश्ते भी रश्क ना हुए कि इसी इंसान के लिए हमने कहा था कि ये जमीन पर फसाद फैलाएगा, इंसान में ऐसे भी होते हैं। और अब आप देखिए कि इससे पहले हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा आपके सामने किया, फरिश्ते कर रहे हैं कि क्या जमीन में ऐसे इंसान भी होते हैं कि जो सब कुछ होने के बावजूद भी एक लम्हा भी अपने रब की याद से गाफिल नहीं रहते, फरिश्ते जिनके फजाइल और मनाकिब बयान करें, जिनके अजमतों को बयान करें, उनका अंदाजा कौन लगा सकता है। फिर फरमाया कि कुरान करीम ने जगह जगह तौरात इंजील और जबूर को खुदा की वही फरमाया है, तो ये तीन जो है वो कुरान करीम से पहले जो है तीन आसमानी कुतुब नाजिल हुई है, उनमें तौरात थी, जबूर थी और इंजील थी, और फिर अल्लाह ताला ने इन तमाम कुतुब के ऊपर खातमुल कुतुब बनाकर कुरान करीम फुरकान मजीद को जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया। इसके अलावा जो है वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बहुत से खसाइल हैं जिसको अल्लाह ताला ने कुरान करीम फुरकान मजीद के अंदर सूरह सात के अंदर बयान फरमाया। अब मुझे आप देखें कि आप अंदाजा लगाएं कि आप सुनेंगे तो आपका ईमान ताजा होगा कि अल्लाह ताला उनकी कुरान पाक के मुख्तलिफ मकामात पर उनकी अजमत का जिक्र कर रहा है, तो जिसकी अजमत का जिक्र खुदा करे उसकी अजमतों का कौन अंदाजा लगा सकता है। हम सिर्फ जिक्र इसलिए कर रहे हैं कि उन पाकान उम्मत के जिक्र से खुदा हमारी जिंदगियों में बरकतें पैदा करे। अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरह सात में फरमाते हैं कि वज़कुर अब्दना दाऊद, के फरमाया कि और याद फरमा हमारे बंदे दाऊद को, अल्लाह हू अकबर,
अल्लाह किस को कह रहे हैं, नबी पाक को फरमा रहे हैं मेरे बंदे दाऊद का जिक्र कर, वज़कुर का माना जिक्र कर, याद कर। अल्लाह क्या फरमाता है कि मेरे बंदे दाऊद का जिक्र कर कि जो जिसे अल्लाह ने बड़ा ताकतवर बनाया था, इन्नहु अव्वाबुन, वो हमारी तरफ, वो हमारी तरफ बहुत रुजू करने वाला था। अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि मेरे महबूब याद करो दाऊद को कि जिसे खुदा ने हुकूमत भी दी, हुकूमत की जिम्मेदारियां अलग, अल्लाह ने नबूवत अता फरमाई, नबूवत की जिम्मेदारियां अलग, और हुकूमत भी किसी एक इलाके की हुए जमीन की हुकूमत अल्लाह ने अता फरमाई। फरमाया अल्लाह फरमाता है इतना कुछ होने के बावजूद, इन्नहु अव्वाबुन, दाऊद एक लम्हे के लिए भी दाऊद का दिल याद खुदा से गाफिल नहीं हुआ, एक लम्हे के लिए भी अल्लाह के जिक्र से दाऊद की जबान गाफिल ना हुई, एक लम्हे के लिए भी अल्लाह दाऊद का दिल अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना हुआ। तो खुदावंद कुदुस कुरान करीम की सूरह सात के अंदर ये मिसाल दे रहा है। फिर जब वो जब सबसे बड़ी खसूसियत जो आपका मौजजा था, जिसको आप सुनेंगे आपका ईमान ताज़ा हो जाए, अल्लाह ताला ने जहां हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इक्तदार अता फरमाया, बादशाहत अता फरमाई, नबुव्वत अता फरमाई, पूरी कायनात को आपके ताबे कर दिया, हर एक चीज के साथ आपने इंसाफ कायम किया, वहां खुदावंद कुद्दूस ने आपको एक खास किस्म की सिफत अता फरमाई थी, और वो सिफत ये अता फरमाई थी कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो आवाज अता फरमाई थी, ये आपका मौजज़ा है, इसको अल्लाह ने दाऊदी कहते हैं, और वो आवाज इस तरह की अता फरमाई थी, इतना हसीन आवाज था, इतना हसीन आवाज था कि जब आप ज़बूर को तिलावत करते थे तो कायनात थम जाती थी। कुरान करीम फुरकान मजीद इस मंजर को बयान फरमाता है कि कुरान कहता है कि इन्ना सख़रनल जिबाला माअहु, सूरह सात आयत नंबर 18 और 19, अल्लाह फरमाता है इन्ना सख़रनल जिबाला माअहु युसब्बिहना बिल अशी वल इशराक। अल्लाह अल्लाह फरमाता है कि हमने पहाड़ों को दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ मसख़र कर दिया था, और जब दाऊद अलैहिस्सलाम क्या करते थे, जब वो ज़बूर की तिलावत करते थे और उनकी आवाज के अंदर इतना सोज होता था, इतना दर्द होता था, इतना तरन्नम होता था, और इतनी प्यारी आवाज के साथ जब आप ज़बूर की तिलावत करते थे तो पहाड़ भी उनके साथ अल्लाह की, युसब्बिहना का माना है पहाड़ों को भी अल्लाह ने, वो पहाड़ जितने हुए जमीन पर पहाड़ होते थे वो दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह की तस्बीह करते थे, सिर्फ पहाड़ ही नहीं, अल्लाह फरमाता है वत्तायरा महशूरतन कुल्लुन लहू अव्वाब। अल्लाह अकबर, फरमाया कि सिर्फ पहाड़ ही नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने जो इशा और इशराक के वक्त पर और परिंदों को भी तस्बीह के लिए जमा फरमा दिया था, आपका एक खास वक्त होता था, या इशा के वक्त या सुबह सुबह के वक्त आप जहूर को तलावत किया करते थे, और जब आप जहूर शरीफ की तलावत के लिए बैठते और जब आप पढ़ना शुरू कर देते, मुफस्सिरीन ने लिखा है कुरान करीम फुरकान मजीद में अल्लाह ताला कहता है वत्तायर महशूरतन, कि अल्लाह जब परिंदे जो उड़ते हुए जाते ना, जब दाऊद अलैहिस्सलाम पढ़ते ना तो जहूर को, तो परिंदे रुक जाते, परिंदे रुक जाते, जानवर अपने बनों से, जंगली जानवर बनों से निकल आते, पहाड़ तस्बीहात जो भी अल्लाह ने मखलूक पैदा की होती जब वो अल्लाह की तस्बीह करते थे दाऊद अलैहिस्सलाम, तो परिंदे जानवर हशरातुल अर्द समुद्री मखलूक आसमानी मखलूक जमीनी मखलूक जितनी वो मखलूक होती सब के सब हमातम गोश होकर दाऊद अलैहिस्सलाम की उस तस्बीह को न सिर्फ सुनते थे बल्कि आपके साथ पढ़ते थे। अल्लाह अकबर, फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को जो है वो जो है वो ये खूबसूरत मौजज़ा अता फरमाया था। फिर दूसरे मकाम पर सूरह अंबिया के अंदर अल्लाह फरमाता है वसख़रना मअ दाऊद अल-जिबाला युस्बिहना वत्तायरा कुन्ना फाइना। अल्लाह अकबर, अल्लाह फरमाता है कि हमने फरमा बरदार बना दिया पहाड़ों और परिंदों को दाऊद का। अब मुझे बताएं कि जिस शख्स के फरमा बरदार पत्थर हो जाए, और ये पत्थर क्यों उनके फरमा बरदार हुए, उन्होंने जमीन इस हुए जमीन पर इंसाफ कायम किया, खुदा ने हुकूमत अता फरमाई उन्होंने इंसाफ कायम किया, अल्लाह ताला ने नबुव्वत अता फरमाई उन्होंने इंसाफ कायम किया, खुदा ने आपको आवाज अता फरमाई, तलावत करते थे खुदा की, जब तस्बीह फरमाते थे तो जब आप तस्बीह करते अल्लाह का जिक्र करते तो क्या करते, वसख़रना मअहु दाऊद अल-जिबाला,
अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए पहाड़ों को जो है वो पहाड़ है इस इंतजार में रहते कि दाऊद आवाज निकाले तो हम भी उनके साथ खुदा का जिक्र करें। क्यों? उसकी वजह क्या थी कि कायनात आपकी तरफ क्यों मुतवज्जे हुई? इसलिए कि जब दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह का जिक्र करते थे या जबूर शरीफ की तलावत करते थे या अल्लाह की तस्बीह बयान करते थे तो खुदाबंदे कुद्दूस अपने दाऊद की तरफ मुकम्मल तवज्जो करके आपको सुना करते। यहां तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत का दिन होगा, मैदान माशर लगेगा, आप सुनिएगा आपका ईमान ताजा हो जाएगा। अल्लाह के हबीब फरमाते कयामत का दिन होगा, मैदान माशर लगेगा, तमाम अंबिया इकराम मौजूद होंगे, खुदा की तरफ से आवाज आएगी कि यहाँ एक खूबसूरत नूरानी सोफा लगाया जाए, चेयर लगाई जाए, नूरानी मसनद बनाया जाए। फरमाया कि नूरानी चेयर लगाई जाएगी और अल्लाह फरमाएगा कि मेरे दाऊद को दा। हुजूर फरमाते कि मैदान महशर होगा, तमाम अंबिया मौजूद होंगे, उनकी उम्मतें मौजूद होंगी, महशर का मैदान लगा होगा। फरमाया नूरानी सोफा बिठाया जाएगा, नूरानी निश्चितगाह बनाई जाएगी, उसके ऊपर हजरत दाऊद को बिठाया जाएगा और खुदाबंदे कुद्दूस महशर में अल्लाह ताला अल्लाह के हबीब फरमाते कि अल्लाह दाऊद से फरमाएगा कि अब जरा आपने उस लाने दाऊदी के लिए इसके साथ अपने रब का जिक्र कर, रब की तस्बीह कर, जबूर की तलावत कर, अब जरा तू तलावत कर ताकि तेरी इस आवाज को सारे अहले महशर सुन लें। ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को खुदा ने आवाज अता फरमाई। हत्ता कि यहां तक मुफस्सरीन ने लिखा है कि जब दाऊद अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह का जिक्र करते या जबूर शरीफ की तिलावत करते जो परिंदे और जानवर होते थे वो आकर आपके सरों के ऊपर कुछ तो इस तरह साहिबान बना देते थे, कुछ आपके इर्द गिर्द बैठ जाते थे, तो जिस तरह आप जिक्र करते उस तरह करते। और फरमाया कि इस हद तक परिंदे और जानवर आपके आपकी तलावत को और आपके जिक्र को और आपकी तस्बीह को सुना करते थे कि वो खाना खाना या पानी पीना या जो जो उनके चरिंदा परिंद की गजाएं थी वो खाना भूल जाते थे, कई वहां बैठे बैठे भूखे मर जाते थे। उनका ये नहीं कहता था कि हम दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज को एक लम्हे के लिए भी हमारे कानों से कट जाए। अब मुझे बताएं कि जिसके जिक्र की तस्वीर का ये आलम हो, जिसकी जबान की तासीर का ये आलम हो कि पहाड़ भी उसके साथ वही आवाज निकालें, परिंदे भी उसके साथ वही आवाज निकालें, चेंद भी उसके साथ वही आवाज निकालें, उसकी अजमतों का कान अंदाजा लगा सकता है। हम तो सिर्फ उनका जिक्र ही कर सकते हैं ना। अब आप देखें कि मैंने इससे पहले जितने अंबिया इकराम के कमालात, उनके मौजजात, उनकी अजमतें, उनकी रिफातें, उनकी सीरत आपके सामने बयान किया, हर नबी की जिंदगी में खुदा ने एक नया रंग रखा, नया नया दस्तूर रखा है, नई चाशनी रखी है, नई मोहब्बत रखी है, आदमी हैरान रह जाता है। फरमाते हैं कि तो ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो है वो आपकी फजीलत और आपकी अजमत के ऊपर जो है मुफस्सरीन इकराम ने लिखा है। इसके अलावा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फिर जो है वो जब इतना आपका इनाम हुआ ना खुदा का, फिर आपने अल्लाह की बारगाह में दुआ की और वो दुआ क्या की, अल्लाह की बारगाह में आपने दुआ की कि बारे इला मैं तेरी बारगाह में ये दुआ करता हूं कि तू जो है वो मेरी औलाद में से एक ऐसा मुझे बेटा अता फरमा कि उसे वो भी इसी तरीके से रूए जमीन पर इंसाफ कायम करे। तो फिर अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को फिर दुआ आप मुस्तजाब दुआबात थे मुफसरीन ने, और दुआ भी बड़े अजीब अंदाज से मांगा जाते थे। अच्छा, एक दुआ वो दुआ हो उसके अंदर लहने दाऊदी हो, फिर पूरी कायनात उस दुआ की तरफ मुतवज्जे हो और खुदावंदे कुद्दूस की पूरी तवज्जो हो आपके ऊपर, तो आप दुआ क्या मांगा करते थे? कहते थे कि या अल्लाह आज रात को, रात को दुआ करते कि या अल्लाह आज रात को तूने अपने अपने खजाने गैब से जितने इनामात नाजिल किए हैं उन सब में से हमें हिस्सा आता है। फिर ये दुआ करते थे कि या अल्लाह आज रात को तेरा तेरा जो जो भी अजाब नाजिल हुआ है, या आज रात को तेरा जो जिस चीज की ऊपर तेरी गिरफ्त नाजिल हुई है, अल्लाह मेरी और मेरी उम्मत को उस अजाब से बचा, जो तूने आज रात को नियामतें नाजिल की हैं उसमें से हमें हिस्सा अता फरमा, हमें उसका हिस्सादार बना, और जो तेरी पकड़ तेरा अजाब नाजिल हो रहा है अल्लाह हमें उससे बना, उससे जाओ बचाकर बचा।
نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ فرماتے ہیں کہ اچھا حضرت لقمان حکیم جو تھے ان کا ذکر قرآن پاک بڑے خوبصورت پیرائے میں کرتا ہے. قرآن بیان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ لقمان حکیم کا جو دور تھا نا یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں تھے اور حضرت داؤد علیہ السلام ان کے ساتھ مشاورت بھی کیا کرتے تھے, یہ داؤد علیہ السلام کی مجلس میں آ کر بیٹھا بھی کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے دو بندوں کو اختیار دیا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے کہ حضرت لقمان حکیم کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا اور ان سے کہا کہ یا نبوت لے لو یا حکمت لے لو, کیا کر لو, تمہیں اختیار ہے, تمہیں اختیار ہے کہ یا نبوت لے لو یا حکمت لے لو. تو حضرت لقمان علیہ السلام خاموش ہے. خاموش ہونے کے بعد آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ بارے اللہ مجھے نبوت میں حکمت عطا. اب مفسرین نے لکھا ہے کہ کسی نے ان سے پوچھا, حدیث کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو ہے وہ حضرت لقمان حکیم سے پوچھا کہ نبوت تو کائنات کا سب سے بڑا اعزاز ہے, سب سے بڑی فضیلت ہے, آپ نے نبوت کیوں نہیں لی؟ تو حضرت لقمان حکیم کا جواب سنے آپ کا ایمان تازہ ہے. انہوں نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے کہتا نا کہ لقمان میں تمہیں نبوت عطا کرتا ہوں تو پھر میں لے لیتا, لیکن خدا نے مجھے اختیار دیا تو میں نے سوچا کہ میں اس ناتوان اس کمزور جسم پر نبوت کا بوجھ کیسے اٹھاؤں گا. اور پھر فرمایا کہ جب نبوت آئے گی تو اس کے ساتھ جو ہے وہ آزمائشیں بھی زیادہ آئیں گی اور آزمائشیں بھی برداشت کرنی پڑیں گی. تو اگر حکمت خدا دے گا تو خدا میری حفاظت بھی ساتھ فرمائے گا اور میری حکمت کی بھی حفاظت فرمائے گا. اس لیے فرمایا کہ اگر اللہ مجھے اختیار نہ دیتا, اپنی مرضی سے نبوت دیتا تو میں لے لیتا, لیکن خدا نے جب مجھے اختیار دیا تو میں نے سوچا کہ میں اتنا کمزور جسم ہے اور میں نبوت کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتا, اس لیے میں نے حکمت لی. تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ لقمان کو حکمت عطا فرمائی, اور اس دور کے اندر وہ جو اللہ نے آپ کو اعزاز عطا فرمایا تھا نا کہ آپ یا نبوت لے لیں یا حکمت لے لیں, حکمت تو لے لی لقمان حکیم نے, اب جو نبوت بچی تھی اللہ تعالیٰ نے وہ نبوت حکومت اقتدار اور اختیار اس دور کے اندر حضرت داؤد علیہ السلام کو عطا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے آپ پر انعامات تھے اور ان کے متعلق بہت سارے احادیث ہیں. حضرت ابو درداء بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت داؤد یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں. یہ حضور علیہ السلام آپ کی دعا کو بیان کرتے ہیں کہ حضرت داؤد یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں, میں تجھ سے محبت کرتا ہوں اور اس کی محبت کا تجھ سے سوال کرتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتا ہے. پھر فرماتے ہیں کہ یہ سوال کرتے تھے کہ اللہ جو مجھ تک تیری محبت پہنچا دے میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں. پھر فرماتے ہیں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین, اچھا یہ آخری بات کیونکہ اس میں تو بہت بڑا تذکرہ ہے, ٹائم نہیں ہے, لیکن اتنی بات آپ کو بتا دوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث سنیں گے پھر میں آپ کو اس کا مفہوم بتاؤں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, تاریخ دمشق کے اندر یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین روزے اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو عطا کیے. بہترین روزے کیا تھے؟ داؤد علیہ السلام کے روزے تھے. اور وہ روزے کیسے تھے؟ وہ آپ 6 مہینے روزہ رکھتے تھے اور 6 مہینے روزہ توڑتے تھے. اور 6 مہینے روزہ کیسے رکھتے تھے؟ ایک دن روزہ رکھتے تھے دوسرے دن افطار کرتے تھے, ایک دن روزہ رکھتے تھے دوسرے دن افطار کرتے تھے, ایک دن روزہ رکھتے تھے دوسرے دن افطار. تو فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین روزے داؤد کے روزے ہیں, وہ نصف دہر روزے رکھتے تھے, نہیں آدھا سال روزے رکھتے تھے, 6 مہینے. ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے. اور بہترین نماز اللہ نے داؤد کو عطا فرمائی. فرمایا کہ وہ رات کا نصف ایسا سوتے تھے اور رات کا آخری ایسا اللہ کی بارگاہ میں نماز پڑھا کرتے تھے, اور جب رات کا چھٹا ایسا رہ جاتا تو پھر سو جاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی عبادت کو بھی فار ایگزامپل بیان فرمایا ہے, آپ کے روزوں کو بھی فار ایگزامپل بیان فرمایا ہے, آپ کے عمل کو بھی فار ایگزامپل بیان فرمایا ہے. اتنا مرتبہ اتنا مقام ہونے کے باوجود پھر حدیث پاک کے اندر آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت داؤد کے اوپر زبور کا پڑھنا اللہ نے آسان کر دیا تھا, وہ اتنا تیزی سے اور اتنے خوبصورت انداز سے زبور پڑھتے تھے کہ سواری تیار کرنے کا حکم دیتے, جب تک سواری تیار ہوتی اس کے اوپر جب تک سواری کو تیار کر کے آپ کے پاس لیا جاتا اس وقت تک زبور کو ختم کر دیتے تھے, یعنی ایک لمحے کے اندر زبور کو ختم کیا کرتے تھے.
और दूसरी रिवायत है कि सवारी पर जिरा डालने का हुक्म फरमाते और सवारी के ऊपर सवार होने से पहले जबूर को खत्म किया कर दिया करते थे, उसकी तलावत मुकम्मल कर लिया करते थे। रात और दिन के औकात में कोई भी वक्त हजरत दाऊद की आल में से ऐसा नहीं था कि जिसमें आपकी औलाद नमाज ना पढ़ रही हो और अल्लाह का शुक्र अदा ना कर रही हो। और फरमाया उसकी वजह यह है कि उन्होंने अल्लाह का इतना शुक्र अदा किया कि खुदाबंदे कुद्दूस का यह फैसला है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, कि तुम मेरा शुक्र करोगे तो मैं अपनी नियमतों में इजाफा करूंगा। फरमाया अल्लाह ने जब फैसला कर दिया तो अब जितना उन्होंने शुक्र अदा किया खुदा ने उसी तरह उनको इनाम दिया, इख्तदार दिया, नबुव्वत दी, रसालत दी, किताब अता फरमाई, कायनात की नियमतों से मालामाल फरमा दिया। आपकी शुक्र की अदायगी के ऊपर बहुत सारे आगे रवायात हैं, लेकिन इसको इंशाल्लाह मैं कल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तज़किरे के अंदर साथ में इन रवायात को लेकर आऊंगा। अल्लाह हमें दीन को समझने की तौफीक अता फरमाए। आज के इस पूरे दर्स का हासिल कलाम यही है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रूह जमीन का इक्तदार अता फरमाया, लेकिन आपने जमीन पर इंसाफ कायम किया और आखिर वसाल तक आपने मुल्क के बादशाह रहे, हुक्मरान रहे, हाकिम रहे, आपने तनख्वाह नहीं ली, अपनी जिरा बुनते थे, जिरा बेचते थे और उसी में से खुद खर्चा करते थे, जो पैसा बचता उसको सदका कर दिया करते थे। यानी पूरे दौरे इक्तदार के अंदर आपने अमूर ममलिकत चलाए और ये मुल्क किसी एक मुल्क के लिए नहीं थे, रूए जमीन के आप हाकिम थे, रूए जमीन के बादशाह थे, लेकिन आपने इस जमीन पर इंसाफ और अदल कायम किया। हजारों साल गुजरने के बाद आज कुरान उनके इंसाफ को बयान कर रहा है, हजारों साल गुजरने के बाद आज जिक्र दाऊद जिंदा है, हजारों साल गुजरने के बाद आज शुक्र दाऊद की मिसालें मौजूद हैं, हजारों साल गुजरने के बाद आज भी जमीन इंसाफ दाऊद को पुकार रही है, आज भी जमीन का जर्रा जर्रा अदले दाऊद अलैहिस्सलाम को पुकार रही है। ये वो हमारे अकाबरीन हैं जिनका जो इंसानियत के लिए मिसाल राह थे। अल्लाह ताला हमें इनकी बरकत नसीब फरमाए। ला इलाहा